दुनिया के 3 ऐसे अलार्म क्लॉक जिनके उठाने पर अगर आप नहीं उठे तो ये आपकी जिंदगी को तबाह कर देगी। सबसे पहले स्नूज अलार्म क्लॉक, इसके उठाने पर अगर आप नहीं उठे तो ये आपके बैंक को लुटा देगा, यानी कि आपके सारे पैसे चैरिटी में दान कर देगा और धीरे धीरे आपका अकाउंट पूरा खाली कर देगा। नेक्स्ट, शूटिंग अलार्म। इस अलार्म के बजने पर आप बेड से नहीं उठे तो ये अलार्म आपको आपके बेड पर ही शूट कर देगा। नेक्स्ट, बॉम्ब क्लॉक। इस क्लॉक के बजने पर आपको उठकर इसे बॉम्ब की तरह बिल्कुल सही तरीके से डिफ्यूज करना पड़ेगा और सही तरीके से नहीं किया, कुछ भी गलत किया तो